तो अभी आपका दर्द नहीं है आपको कमर में, और आप कैसा फील कर रहे हैं? बहुत ही बेकार। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। जी नमस्ते मैडम, आपका नाम? फुलंता मीना। जी, आप बता रहे थे कि आप बिजली घर में कार्यरत हैं और इसकी वजह से आपको कमर में दर्द है। आपको कमर में दर्द कितने समय से? 2 साल से। 2 साल से। उसके लिए आपने कई सारे इलाज लिए होंगे। हरीश फिजियोथेरेपी के बारे में आपको कैसे पता पड़ा? मैंने गूगल में सर्च किया जी, और दूसरे YouTube के आपके द्वारा मुझे यहाँ से फीडबैक मिला अच्छा, तो ओके। इसलिए मैं यहाँ पे पहली बार आई हूँ ट्रीटमेंट के लिए। हाँ, और दूसरी चीज़, पहली बार ही ले रहे हैं इस तरीके का जोधपुर में आप? वो हाथ इधर, इस तरह घूमना नहीं करते। यहाँ दर्द है ना, यूँ छोड़ो बॉडी, अकड़ाओ, सांस छोड़ो। और ये हाथ इधर, वो हाथ इधर, इस तरह घूमो। बहुत छोटू सा निकला। मेरे हाथ पे हाथ रखो, ऐसे इंटरलॉक करो अपने दोनों हाथ। कहाँ पर? मेरे हाथ छोड़ दो। लूज से बॉडी। तो अभी आपका दर्द नहीं है आपको कमर में, और आप कैसा फील कर रहे हैं? बहुत ही बेकार। और अभी 15 दिन में ठीक नहीं हुई ना, तो वापस पैसे डबल रिटर्न लूंगी।